मिस्टर अक्षय जी, आप कहां पर हैं? आपको चाहने वाला किसी ने दिल से याद कर रहा है। कृपया जल्द से जल्द फोन उठा लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर अक्षय, किसी को जरूरी बात करना है आपसे। आप जल्द से जल्द उनसे बात कर लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। मैं बार बार रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे। मिस्टर अक्षय जी, प्लीज पिक अप द कॉल, पिक अप द कॉल।